समर हाई। जी हाँ गाइज, एपीटी लो का ट्रैक समर हाई, जिसको कि हम आज करने वाले हैं गिटार के ऊपर। तो गाइज स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर, मैं हूँ रवि सिंह। और अगर आप देख रहे हैं इस चैनल को पहली दफा तो सब्सक्राइब कर लीजिए अभी के अभी, क्योंकि यहाँ पे आपको हिंदी पंजाबी हर तरह के गिटार लेसन मिलते रहते हैं। तो चलिए गाइज शुरू करते हैं इस वीडियो को। गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं उन गिटार कॉर्ड्स की जो आपको आने बहुत ज़्यादा लाजमी है इस गाने को गिटार के ऊपर प्ले करने के लिए। तो गाइस टोटल ऐसे 4 गिटार कॉर्ड्स हैं जो इस गाने में यूज़ हुए हैं, तो देखते हैं वो कौन कौन से हैं। तो गाइस जो हमारा पहला गिटार कॉर्ड है वो है ए माइनर, हमारा दूसरा गिटार कॉर्ड है ई माइनर 7, हमारा तीसरा गिटार कॉर्ड है एफ मेजर 7, एंड हमारा फोर्थ एंड लास्ट गिटार कॉर्ड है डी माइनर। तो दोस्तों अगर आपको ये 4 गिटार कॉर्ड्स को प्ले करना आता है तो आप गिटार के ऊपर इस गाने को इजीली प्ले कर पाएंगे। एक और चीज़ बता दूं कि इस गाने को प्ले करने के लिए मैंने कैपो को 5th फ्रेट के ऊपर लगाया है। आप अपनी वॉइस एंड स्केल के अकॉर्डिंगली कैपो को ऊपर या नीचे कर सकते हैं, जहाँ पे भी आप गाना गाने के लिए कंफर्टेबल हों। ठीक है गाइस। अच्छा एक और चीज़ इसके कॉर्ड प्रोग्रेशन के बारे में आपको बता दूं कि इसमें जैसे मैंने आपको सीक्वेंस में कॉर्ड बताए हैं तो कॉर्ड प्रोग्रेशन भी यही सीक्वेंस में रहेगा। आपका एक दफ़ा ए माइनर आएगा, फिर एक दफ़ा आएगा ई माइनर 7, उसके बाद फिर आपका एफ मेजर 7 एंड लास्ट में डी माइनर। तो यही सीक्वेंस में आपके गिटार कॉर्ड जो है पूरे थ्रू आउट द सॉन्ग गाने में चलेंगे। ठीक है गाइज। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसमें यूज़ होने वाले स्ट्रमिंग पैटर्न की। तो गाइज एक बहुत ही छोटा सा चक पैटर्न है जो इसमें यूज़ होगा, एंड वो गाने की बीट्स के हिसाब से बहुत ही सूटेबल एंड रिलेटेबल साउंड भी करता है। एंड जब आप प्ले करेंगे तो आपको मज़ा आएगा उस स्ट्रमिंग पैटर्न के साथ इस गाने को गिटार के ऊपर प्ले करने में। तो क्या स्ट्रमिंग पैटर्न है वो गाइज उसको देख लेते हैं। डाउन अप चक अप, डाउन अप चक अप। Down up chuck up, down up chuck up. तो गाइस क्या ये पैटर्न है इसको समझते हैं। देखिए 4 स्ट्रोक्स हैं, कोई भी पॉज नहीं है, एंड सिंपली आपको क्या करना है, डाउन अप चक अप, बस यही 4 स्ट्रोक की इसी सीक्वेंस में प्रैक्टिस करनी है और कुछ नहीं करना है इसमें। ठीक है, डाउन अप चक अप, डाउन अप चक अप, ऐसे प्रैक्टिस करते रहें बस। ठीक है, डाउन अप चक अप, डाउन अप चक अप, डाउन अप चक अप। ठीक है, एंड कोशिश करें ये जो चक पैटर्न है इसको प्ले करने की, ये जो हमारे नीचे के 3 फ्रेट्स हैं यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर हमें जो चक पैटर्न में म्यूटिंग इफेक्ट चाहिए, जो म्यूटिंग साउंड चाहिए, वो बहुत ही अच्छे से प्रोड्यूस हो पाती है। अगर आप यहाँ पे प्ले करेंगे तो बहुत सारे बिगनर्स ऐसे हैं जिनका यहाँ पे एक तो हाथ फंस जाएगा, एक ये जो हमारे होल का हार्डेस्ट पार्ट है जहाँ पे जब हम फिंगर स्टाइल या प्रकर्शन या हार्ट बीट स्टाइल करते हैं, जहाँ पे हम स्नेयर प्ले करते हैं, तो वहाँ पे आपका प्लग फंस सकता है, आपकी फिंगर फंस सकती हैं, हमें वो साउंड भी प्रोड्यूस नहीं हो पाती जो हमें एग्जैक्टली चाहिए। ठीक है, तो कोशिश करें कि नीचे वाले 3 फ्रेट के ऊपर इसको प्रोड्यूस करने की और इसको प्ले करने की। तो कैसे होगा, डाउन अप चक अप, डाउन अप चक अप, ओके गाइस। तो आई होप आपको सब कुछ पता चल गया है, इसके गिटार कॉर्ड, इसका स्ट्रमिंग पैटर्न, इसकी कैसे प्रैक्टिस करनी है, क्या इसके पीछे मेंटालिटी होनी चाहिए, एवरीथिंग आपको पता चल गया है। तो चलिए गाइस अब प्ले करके देखते हैं इस गाने को। एक साडे मिलन दिया खबरा, प्यार च पिजड़ दिया सदरा, ए मैनू हुण जीण ना दिंदियां, ए मैनू हुण जीण ना दिंदियां। एक साडे मिलण दियां खबरां, प्यार च पिजड़ दियां सदरां, ए मैनू हुण जीण ना दिंदियां, ए मैनू हुण जीण ना दिंदियां। ओ बदल कर दे मौल खराब, तुसी ना लब दे किते जनाब, टिक के बह किते नी हुंदा, दिल विच वज्जे मेरे रवाब। अखां विच जगियां बत्तियां, चुकियां मैं इश्क दियां छटियां, ए मैनू हुण नींद ना दिंदियां, ए मैनू हुण नींद ना दिंदियां। चा चढ़ जाता तेरा नाम सुन,
ਖਿਆਲਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਗਲ ਨਾਲ ਲਾ ਲਾਨੀ ਹੁਣ ਜੇ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਨਾਮ ਲਿਖ ਦੇ ਮੈਂ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਤੇ ਲਿਖਾ ਲਾਨੀ ਹਵਾਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗਣ ਨਾ ਤੱਤੀਆਂ ਫਿਕਰਾਂ ਮੈਂ ਵਾਜਾਂ ਮਾਰ ਸਦੀਆਂ ਇਹ ਦਾਰੂ ਹੁਣ ਪੀਣ ਨਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਇਹ ਦਾਰੂ ਹੁਣ ਪੀਣ ਨਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਮਿਲਣ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਪਿਆਰ 'ਚ ਭਿੱਜਣ ਦੀਆਂ ਸਦਰਾਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਜੀਣ ਨਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਜੀਣ ਨਾ ਦਿੰਦੀਆਂ दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को अभी के अभी एंड अपना फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू सो मच।